वर्क किया है। देखिए यहाँ से इसको मेरी अम्मी ने छील दिया था और छीलने के बाद इसी जगह से ये देखिए निकली हुई है एक। और एक चीज़ तो देख के मैं हैरान ही हो गई कि मतलब ऐसे कैसे हो सकता है, बट ऐसा हुआ है। ये देखिए इतना खूबसूरत सा गुलदस्ता बना हुआ है और ये इसी पेड़ का है। जो पेड़ ऐसे पत्ते सूख रहे थे, ऐसे पूरे पत्ते सूख रहे थे इसके और ऐसे ही हो रहा था ये। और ये देखिए ऊपर ये पूरा पत्ता इसका सूख जा रहा था, बट मेरी अम्मी ने यूट्यूब में देखा, उसके बाद इसको यहाँ से छील के और इसमें केला बस लगाया था। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये यहाँ से निकला हुआ है एक। और ये बुके देख के तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ कि चलो मेरी अम्मी की मेहनत रंग तो लाई। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह।